इतनी मेहनत से से खौफ लाने की कश्मीर के बच्चे ने क्या सोचा है मकसूदिया? मैं उस रुपये का जहां भी ला रहा हूँ जिसकी कुव्वत हिंदुस्तानियों ने पहले कभी देखी ही नहीं। बारूद को उससे बेहतर कोई नहीं समझता। अब पाकिस्तान से किसी को इस्तेमाल नहीं करेंगे। हिंदुस्तान की जमीन हम उन्हीं के खून से बर्बाद करेंगे और उनके सबसे महफूज एरिया को अटैक करेंगे। हमारे देश एक छोटी सी परिवार से दोनों भाई और बहन की जुनून थी कि दोनों ही आर्मी में भर्ती होना चाहते हैं। इसके दौरान दोनों ही मेहनत करने लगे और एक दिन कामयाब भी हुए। आखिर में एक दिन दुश्मनों ने श्रीनगर बेस पर हमला कर दिया। हमला करके दुश्मनों ने श्रीनगर बेस को कब्जा कर लिया। तुझे लौटा दी, तेरा दर्द चुकाया, कभी दुश्मन के आगे झुका न सकते, मेरे आगे झुकाया। बहन को तो खो दिया लेकिन भाई को खोने नहीं देगा। मैं जिंदा वापस आऊँ या ना आऊँ, लेकिन तेरे बेटे को जिंदा जरूर वापस लाऊंगा। की हवस नहीं, किसी पे कोई वश नहीं, क्या जिंदगी है ठोकरों पर मार दो। मौत अंत है नहीं तो मौत से भी क्यों डरे, ये जाके आसमान में दहाड़ दो। मेरे देश की मां की दुआ है। पुलवामा के हर शहीद का
जरूर चाहिए। दुनिया में मिल जाएंगे आशिक कई, दुनिया में मिल जाएंगे आशिक कई, पर वतन से हसी सनम नहीं होता। हीरो में सिमट कर सोने से लिपट कर मरते हैं कई, तो तिरंगे से खूबसूरत कफन नहीं आता। ধন্যবাদ নেতাজি মহাবিদ্যালয়ের